देखिए दस दिनों से ममता बनर्जी जो मुख्यमंत्री हैं ये सनातनियों का अपमान कर रही हैं और सीधे कह रही हैं कि दंगा होगा अरे आप एक मुख्यमंत्री हैं आप दंगा होगा कैसे कह सकती हैं आपका काम है इस, इस राज्य का एडमिनिस्ट्रेशन ठीक रखना आप दंगा किसको सनातनियों को दंगाबाज बना रही हैं सेवन पॉइंट में शुक्रवार को मुसलमानों को आपने छोड़ दिया कि आप आंदोलन करो परमिशन हुआ था पुलिस वहां पुलिस के सामने बैरिकेड तोड़ दिया जा रहा था आपकी पुलिस तो कुछ नहीं कर रही थी आप सिर्फ सनातनियों को अपमान करते हैं कि सनातनी दंगाबाज हैं आपको शर्म आना चाहिए आपको रिजाइन देना चाहिए पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री से छब्बीस हजार हमारे नौजवानों को उन्होंने नौकरियां पैसा लेकर खाने के चक्कर में उनकी नौकरी चली गई सरकार की मानसिकता इतनी गंदी थी कि आज और बेचारे रास्ते पर हैं आज सनातनियों का अपमान के चलते आज पूरा सनातनी संप्रदाय सनातनी धर्म के लोग रास्ते पर हैं और पश्चिम बंगाल में दिखा देंगे कि नकली ब्राह्मण बनने से अपने आप को ब्राह्मण बनने से सनातन नहीं हो, हो सकते हैं सनातन एक्सटेंडेड बांग्लादेश बनाने का जो उनका सपना है आप देखे होंगे बांग्लादेश के जिहादी संगठन ने उनको कहा है कि आप घोषणा कर दीजिए कि आप भारत के बाहर हैं अरे भारत के बाहर बांग्लादेश नहीं बंगाल को बांग्लादेश नहीं बना सकते हैं हम लोग बांग्लादेश को लेने वाले हैं घबराइए मत ममता दीदी आप में भी तो वही हाल है कि उनको परमिशन मिले ना मिले जहाँ भी रामनवमी का जुलूस निकालना है हम लोग तैयार हैं और सनातनियों के साथ हैं और जुलूस भी निकलेगा हम लोग सनातन धर्म को स्थापित करने के लिए रक्त भी देने को तैयार चल क्या पे बिल जो चल अरे वक्त बिल खत्म ठंडा बस्ता में मोदी जी ने डाल दिया अब वक्त बिल अब निकलने वाला नहीं है आप चिंता मत कीजिए 9.5 लाख एकड़ जमीन इन्होंने जो दखल किया है गरीबों का जमीन सरकारी जमीन सब हम लोग ले रहेंगे और इसका कानून भी बन जाएगा बहुत जल्दी लागू भी हो जाएगा মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী রোজই বলে বেড়াচ্ছেন কি দাঙ্গা করাবে দাঙ্গা করাবে একজন মুখ্যমন্ত্রী লজ্জা হয় না যিনি একজন মুখ্যমন্ত্রী নিজে পদে বসে সনাতনী হিন্দুদেরকে দাঙ্গাবাজ বানিয়ে দিচ্ছে পশ্চিম বাংলা দাঙ্গা না পশ্চিম বাংলা সনাতনী হিন্দুদের সঙ্গে নিয়ে আমরা সারা পশ্চিম বাংলায় যে মানুষগুলো আজকে এই দাঙ্গাবাজদের ভয়ে তারা বাড়িতে ছিলেন আজকে রাস্তায় নেমেছেন কাল থেকে প্রায় দশ লাখ লোক রাস্তায় নেমে গেছেন আজকেও লক্ষ লক্ষ মানুষ আজকে রাস্তায় নামবেন পাড়া তারিখ অব্দি কয়েক কোটি মানুষ রাস্তায় নামবেন সনাতনীরা পশ্চিমবাংলা আছেন এটা মাননীয় মমতা ব্যানার্জিকে দেখে নিতে হবে বুঝতে হবে আপনার এই দাঙ্গা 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 একজন মুখ্যমন্ত্রী হয়ে দাঙ্গা দাঙ্গা করে আপনি কিন্তু দাঙ্গা করাতে পারবেন না আমরা আছি সনাতনীরা আছে সনাতনীরা দাঙ্গা না সনাতনীরা রাষ্ট্রবাদী হয় হয়